दादा पर दादा 100 साल पहले खांसी को ऐसे भगाते थे, मुझे आज पता चला। तो आप सभी को पता ही है कि मुझे 2 दिनों से भयंकर सर्दी और खांसी है, और सर्दी तो आप ठीक हो गया मगर खांसी अभी भी है। और इस खांसी को भगाने के लिए मेरे पास एक रामबाण तरीका है, और इस तरीका को आप बिल्कुल भी ट्राई मत करना, क्योंकि इसे बनाने के लिए सबसे पहले मुझे खाना रूम में जाना पड़ा और वहाँ से एक तेज पत्ती निकाल लिया, और इस तेज पत्ती को बीड़ी के आकार में मोड़कर पहले तो मैंने लौंग और इलायची लाया। और देखा आप मेरा वीडियो तो देखते हो लेकिन सरप्राइज ही नहीं करते, तो इंस्टाग्राम वाले सरप्राइज कर दो और यूट्यूब वाले फॉलो कर दो। फिर लौंग इलायची को पीस कर पहले तो मैंने तेज पत्ती के खोखे में डालकर आग जला लिया और इसके धुआं को बीड़ी के जैसा पीने लगा। और लौंग इलायची के फ्लेवर से खांसी तो छूमंतर हो गया, लेकिन आप दवाई खा लेना पर इस बेहुदा हरकत को बिल्कुल भी ट्राई मत करना।